الحمد لله الذي ابدا الافلاك والارضين والصلاه والسلام على من كان نبيا وادم بين الماء والطين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين نبی اور آل نبی پر ایک بار باواز بلند ہدیہ درود پاک پیش فرمائیں اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم ایک بار اور درود پاک کا ہدیہ پیش فرمائیے اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم ایک بار اور باواز بلند ہدیہ درود پاک پیش فرمائیں اللہم صلی علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلى آل سيدنا جد الحسن والحسين وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله سبحان الله بیٹھ جا آج کے دولہا آپ ہی ہیں اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام اور کثیر تعداد میں تشریف فرما سادات اعظام حفاظ کرام اور انتہائی جفا کشی اور محنت کے ساتھ نقابت کرنے والے محترم جناب حسن فیضی صاحب نقیب اہل سنت اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے یہ اپنی نقابت میں ذرہ برابر بھی بخل نہیں کرتے یہ تو میں نے خاص گزارش ان سے کی اور خاص بات یہ کہ نقیب جلدی گزارش بھی نہیں سنتا ہے لیکن انہوں نے گزارش سنی اللہ تعالیٰ ان کو مزید کمال عطا فرمائے آمین ثم آمین اور ہمارے سندل جلال پوری صاحب نے کہا کہ ایک کلام میں بھی پڑھوں میں یقیناً اگر مجھے جانا نہ ہوتا تو میں سنتا لیکن اتنا کروں گا کچھ آپ کے گوش گزار کرنے کے بعد آپ کے دو چار اشعار سن کر ہی جاؤں گا سبحان اللہ اور باقی پھر یہ سنبھالیں گے اور آپ سنبھلیں گے اس روحانی ماحول میں اولیاء کرام کے سائے تلے ہمیں بولنے کی سعادت ہو رہی ہے اور آپ کو بیٹھنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے سننے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے عظمت قرآن کانفرنس جب کسی نام سے کانفرنس ہوتی ہے تو موضوع متعین ہوتا ہے اور یقیناً ہمارے پیشرو خطیب مبارک چترویدی صاحب حضرت مولانا مبارک چترویدی صاحب وہ اسی موضوع پر خطاب کر رہے تھے اسی لیے میں نے بھی جس آئے کریمہ کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے اس کا بھی موضوع یہی ہے عظمت قرآن اور ہمارے ماشاءاللہ سید محمد رضا صاحب کیا بات ہے بڑی پیاری آواز ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ اور ان کے برادر سید احمد رضا انتہائی محبین مخلصین میں یہ احباب ہیں
तमाम अहबाब को अल्लाह सलामत रखे। मैंने जिस आए करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया है, इन्ना हाजल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक्वम, बेशक के ये कुरान है जो हिदायत के मजबूत दलायल रखता है। वाह सुभान अल्लाह। वयुबशिरुल मुमिनीन अल्लज़ीन यअमलून सालिहात, और खुशखबरी है ईमान वालों के लिए जो अच्छा अमल करते हैं, बेशक कि अल्लाह ताला ने उनके लिए अजरे कबीर तैयार कर रखा है। इन हाजल कुरान, कुरान का माना क्या है? कुरान आज हिफ्ज़े कुरान की दस्तारबंदी है। ये कुरान का माना क्या है? कुरान ने बताया, इन कुरान अल फज्र का ना मशहूदा, बेशक के जो फज्र की पढ़ी हुई नमाज है वो गवाही दी हुई होती है। तो कुरान अल फज्र, फज्र की पढ़ी हुई नमाज, तो कुरान का माना यह है पढ़ा हुआ। किताबें तैयार होती हैं, लिखी जाती हैं, फिर नाम उसका मुतय्यन होता है, या यूं कह लीजिए जब लिख दी जाती है तब पढ़ी जाती है, जब लिखी जाती है तब पढ़ी जाती है। मगर कुरान कह रहा है यह पढ़ा हुआ। सवाल यह है कि कब पढ़ा गया? ये जब आ गया, नाजिल हो गया, प्रिंटेड मैटर हो गया, तब पढ़ा गया। कुरान ने कहा इन्ना अनजलना हो कुरान अरबिया, बेशक के हमने इसको नाजिल किया अरबी जुबान में। जब नाजिल किया तब ये कुरान, जब उतर रहा था तब कुरान, जब आ रहा था तब कुरान। अब सवाल यह है कि जब आ रहा था तब कुरान, और कुरान के माना है पढ़ा हुआ, कलाम है खुदा का, पढ़ा मगर किसने? वाह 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 वाह, क्या कहने? कलाम है खुदा का, पढ़ा किसने? कौन है? आया नहीं मगर पढ़ लिया। वाह। कौन है? नाजिल नहीं हुआ मगर पढ़ लिया। किसको पढ़ाया? तो कुरान ने कहा अर-रहमान अल्लमल कुरान, रहमान वही है जिसने अपने बंदे को कुरान सिखाया। मालूम ये हुआ ये कोई और नहीं, पढ़ने वाला मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब मुस्तफा ने पढ़ा तब ये कुरान हुआ। अब समझ लो, कुरान कुरान होने में वसीला चाहता है, बगैर वसीले वाले कभी कुरान को सीने में उतार नहीं सकते। कुरान का नूर उन्हीं के सीने में उतरता है जो वसीला मानते हैं, जो वसीले पर यकीन रखते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत कुरान। वाह वाह माशाल्लाह। कुरान को याद कर लेना और है, उसके नूर को उतार लेना और है। आहा हा वाह सुभान अल्लाह। ये इदारा इदारे रहमत फखरुल उलूम, जहां रहमत ही रहमत। मदरसे की बात कर रहे थे, इसमें कोई शक नहीं, जब तक मदरसे बाकी हैं तब तक हमारा दीन सलामत रहेगा। इसलिए कि अल्लाह जरिया बनाता है दीन की हिफाजत का। अब आप देखिए कुरान के बारे में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इन्ना हम, नहनु हम, नज़्ज़लना हमने नाजिल किया इस कुरान को, व इन्ना हम। क्या कहने?
वाह वाह वाह। गौर कर रहे हैं, दुनिया की किसी जुबान में इस आयत का तर्जुमा हो ही नहीं सका। हाय हाय हाय, कैसे तर्जुमा करेंगे हम। तर्जुमा तो यही किया जाता है, हमने कुरान को नाज़िल किया और हम इसकी हिफाजत करेंगे, ये अल्लाह ने फरमाया। लेकिन जो अरबी जुबान में इन्ना हम, नहनो हम, नजलना हम, ये हम अल्लाह तबारक व तआला ने एक मकाम पर इरशाद फरमाया, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदू। बेशक मैंने, वहां क्या कहा, मैंने, यहां मैंने और वहां इन्ना नहनु हम और यहां मैंने इंसान और जिन्नात को खल्क किया। मैंने इंसान और जिन्नात को खल्क किया ताकि वो मेरी इबादत करें। इबादत की बात आई, मैंने कुलना या नारो कुनी बर्दों व सलामन अला इब्राहिम। हाय हाय हाय, हमने कहा, हमने कहा अय आग ठंडी हो जाए इब्राहिम पर, सलामती बन जाए। वरफअना लका ज़िक्रक, हाय हाय वाह, ए हबीब हमने तुम्हारे लिए तुम्हारे जिक्र को बुलंद किया। वाह वाह, इबादत की बात आई, मैंने, वाह, खिलकत की बात आई, हमने, कुरान की हिफाजत की बात आई, हमने, खिलकत की बात आई, मैंने, यानी कि अब जरा गौर कीजिए। और जब बात की मुस्तफा के जिक्र की, हमने, नारे नमरूद को ठंडा करने की, हमने, जब अल्लाह कहता है हम, वाह सुभान अल्लाह, जब अल्लाह कहता है हम, वहां पर दूसरा भी होता है। वाह क्या कहने, क्या कहने। और अल्लाह जब कहता है हम, वहां माना चैलेंज का भी होता है, चैलेंज भी है, दूसरा भी है। जैसे हमने कहा अय आग ठंडी हो जा, चैलेंज है इस आग को हम ठंडा करेंगे मुस्तफा के नूर के वसीले। वाह वाह वाह, यहाँ पर दूसरा मुस्तफा का नूर। वरफाना लका जिक्र, हम है हबीब तेरे जिक्र को बुलंद रखेंगे, दूसरा भी है, तेरा जिक्र बुलंद होता रहेगा हम करेंगे। हमारा चैलेंज है कि जिक्र बुलंद होता रहेगा, दूसरा कुरान भी है, मुसलमान वाह वाह, दूसरे भी शामिल हैं। अब जरा गौर कीजिए, इसी तरह का हमने कुरान को नाजिल किया, हम इसकी हिफाजत करेंगे। हमारा चैलेंज है कुरान बाकी रहेगा, दूसरा कौन, इसमें दूसरा है हाफिज़े कुरान। वाह जिंदाबाद, हम इसे चैलेंज है बाकी रखेंगे, कुरान बाकी रहेगा और हाफिज़े कुरान के जरिए बाकी। वाह जिंदाबाद जिंदाबाद। याद रखिएगा, ये किताब किताबे जिंदगी है, ये किताब किताबे हयात है, ये किताब किताबे बका है, ये किताब जिंदगी देने वाली किताब है, ये किताब बका देने वाली किताब है, ये किताब बचा देने वाली किताब है, ये किताब बाकी रखने वाली किताब है। यही वजह है किसी जमात में कोई बाकी बिल्ला नहीं, हमारी ही जमात में बाकी बिल्ला है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने सादात किराम। ये बका है जो कुरान के करीब हुआ वो बाकी हुआ। अब आप जाके देख लीजिए कुरान का एक तरीका रहा है, कुरान को जिसने पढ़ा जितना पढ़ा उतना ही उसके अंदर नूर आता रहा, जिसने पढ़ा जितना पढ़ा उसने अल्लाह का उतना ही कुर्ब हासिल कर लिया। कुरान के करीब इस कदर रहे लोग, तिलावत पर तिलावत सहाबा की जमात करती रही, ताबईन की जमात करती रही, तबे ताबईन की जमात करती रही। अल्लाह ने हर उस जमात को बाकी रखा है जो कुरान की तिलावत करती रही। यही कुरान की तिलावत करने वाले को कभी इबादुर रहमान कुरान कहता है, कभी गरम दीवान कहता है। वाह जिंदाबाद माशाल्लाह। ये कुरान है,
ये कुरान है जो हिदायत के मजबूत दलायल रखता है, ये बाकी रखने वाली किताब। इसीलिए दोस्तों दुनिया में बहुत सारी किताबें, आसमानी किताबें, और आसमानी किताब तौरेत भी है, इंजील भी है, जबूर भी है, सोहफ इब्राहिम भी है, मगर उसके बावजूद भी आज असल किताब मौजूद नहीं है, सिर्फ उसके तर्जुमे हैं, और तर्जुमे में अक्ल की दखल अंदाजी होती है, तर्जुमे में अक्ल शामिल होती है, इसीलिए वो किताबें असल हालत में नहीं हैं। जैसे फकीर की गुदड़ी होती है, असल कपड़ा बहुत कम होता है, पेवंदकारी उसमें ज्यादा होती है, ऐसे ही उन किताबों का हाल है उनके तर्जुमों की वजह से। इसीलिए अल्लाह ने कहा हम इसको असल हालत में बाकी रखेंगे, तुम्हें समझ में आए या समझ में ना आए, मगर कुरान अपनी असल हालत में बाकी है। और इसको कैसे बाकी रखा, मौलाना अबुल कलाम आजाद ने एक किताब लिखी थी, इंडिया विंस फ्रीडम, इंडिया हिंदुस्तान जब आजादी की जंग जीत गया, उस पर एक किताब उन्होंने लिखी, वो किताब लिखी, अब जरा गौर तो कीजिए, वो किताब लिखी, मगर उन्होंने कहा मेरी जिंदगी में इस किताब को शाया न किया जाए, बल्कि मेरे मरने के 30 साल बाद इस किताब को पब्लिश किया जाए। वजह क्या है, मैंने जिसके जिसके ताल्लुक से इसमें लिखा है वो अगरचे बूढ़े हो गए हैं मगर मौजूद हैं, मैं समझता हूँ 30 साल के अंदर अंदर ये मर जाएंगे, उसके बाद ये किताब शाया हो, इसलिए उनके जमाने में अगर ये किताब शाया हो गई, छप गई, तो वो इस किताब को बदल देंगे, इसलिए उस किताब को छिपा कर रखा गया। और जब वो लोग जो उनके अंदाजे के मुताबिक मर गए, उसके बाद वो किताब शाया हुई, यानी किताब गैरों के हाथ में, वो भी उनके करीबी लोग, उनके हाथ में लग जाती तो किताब बदल दी जाती। मगर दोस्तों ये कुरान है, कुरान ये अबुल कलाम आजाद की किताब नहीं, ये अल्लाह की किताब है, ये गैरों को हाथ में देकर कहता है हिम्मत है तो बदल कर दिखा, हिम्मत है तो इस किताब को बदल कर दिखा। आज तक कुरान को कोई बदल ना सका। अब ये ना समझिएगा कि गैरों को अरबी नहीं आती, आपको एक लुगत की किताब का नाम बताता हूँ, अल मुंजिद। अल मुंजिद उलमा जानते हैं हर मदरसे की लाइब्रेरी में ये लुगत की अरबी जुबान की डिक्शनरी अल मुंजिद आपको मिलेगी। और अल मुंजिद लिखने वाले किसी आलिम ने नहीं इसे लिखा, किसी आलिम ने इसे मुरतब नहीं किया है, बल्कि किसी मुसलमान ने भी नहीं, बल्कि यहूदो नसारा ने इसे मुरतब किया है। अब जरा गौर कीजिए, आज दुनिया के अंदर अरबी समझने के लिए हर एक अल मुंजिद को इस्तेमाल करता है, मगर दोस्तों ये अल मुंजिद को इस्तेमाल और अल मुंजिद आम हुई। मैं आपसे पूछता हूँ, कोई ये कह सकता था अरबी जुबान तो गैर नहीं जानते, जानते तो बदल देते, मगर वो अरबी लुगात पे माहिर थे, मगर कुरान की आयत को बदलने की ताकत नहीं रख सकते। अब जरा गौर तो कीजिए, अरबी जुबान जानते थे, अरबी जुबान से वाकिफ थे, और वो यहूदो नसारा जानते थे। और ये बात ये भी याद रखिएगा, कुरान ने कहा था अगर तुम्हें इस बात पर शक है, वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्ली, अगर तुम्हें सिर्फ इस बात पर शक है जो हमने नाजिल किया है, ये हमारी नाजिल करदा किताब नहीं है, तो लाओ इसके मिसल किताब, लाओ इसके जैसी एक सूरत, लाओ इसके जैसी एक सूरत। मगर दोस्तों ये कुरान का चैलेंज था, जो गैर मुस्लिम अरबी दा थे उनको चाहिए था कोई एक सूरत के मिसल, कोई सूरत लेकर आ जाते, जो कुरान का भरम था वो टूट जाता, ये मुसलमानों के खिलाफ इतनी मेहनत करनी ना पड़ती, कह देते भाई ये कुरान का दावा है, ये उसका जवाब आ गया, बात यही खत्म हो जाती। मगर दोस्तों उन्होंने हर तरह से कुरान की सूरतों को बदलने की कोशिश की, आयतों में तब्दीली करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। आखिर में उन्होंने तय कर लिया कि मुसलमानों का कत्ल करना आसान है मगर कुरान को बदलना आसान। हाय हाय, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत कुरान।
यही वजह है आज दुनिया में जो कुछ तो खून बहाए जा रहे हैं। आप चले जाइए वो सरजमीन अरब हो, सरजमीन आजम हो, जहां कहीं भी कुरान के मानने वाले हैं उनको ज़दोकोब किया जा रहा है, उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। सिर्फ इस्लाम दुश्मनी में मगर वो बेबस हैं, ये बेबसी है। वाह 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 वाह, इनकी बेबसी है जो मुसलमानों को निशाना बना रही है, ये इनकी बेबसी है। वो जानते हैं कि मुसलमान को निशाना बनाया जा सकता है, मुसलमान को कत्ल किया जा सकता है, मगर दोस्तों वो जानते हैं कि कुरान को बदला नहीं जा सकता, कुरान को कभी उसकी एक सूरत बदली नहीं जा सकती। जिस हालत में दिया गया है, जिस हालत में पहुंचाया गया है, उसी हालत में आज हमारे घरों में भी है और हाफिज कुरान के सीने में भी है। हजरत मोहतरम, ये कुरान जो हिदायत के मजबूत दलायल लगता है। अब आप देखिए इस कुरान की बात कैसी अजीम किताब है, कैसी अजीम किताब है। अल्लाह नज़ला अहसनल हदीस किताबम मुतशाबिहा, अल्लाह ने बेहतरीन बात उतारी, बेहतरीन बात उतारी, यानी बेहतरीन बात उतारी, अच्छी बात उतारी, किताबम मुतशाबिहा। फिर अल्लाह ने कहा ये पूरी की पूरी किताब किताबे मुतशाबे है, किताबे मुतशाबे है। मुतशाबे किसे कहते हैं? जिसका तर्जुमा तो मालूम है मगर उसकी मुराद अल्लाह जानता है। तर्जुमा तो पढ़ सकते हैं मगर उसकी हकीकत अल्लाह जानता है। तर्जुमा पढ़ सकते हैं, हकीकत तक नहीं पहुंच सकते। अल्लाह ने कहा यह पूरी किताब किताबे मुतशाबे, और दूसरे मकाम पर फरमाया, दूसरे मकाम पर फरमाया फीह आयात मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात। ये जो किताब है इसमें आयात मुहकमात हैं, कुछ आयात मुहकमात हैं, कुछ आयात मुतशाबिहात हैं। अब देखिए आयात मुहकमात क्या है। आयात मुहकमात ये है जो तर्जुमा है वही मुराद है, जो तर्जुमा है वही अल्लाह की मुराद है। तर्जुमा पढ़ा आप भी समझ गए, मुतशाबे वो है तर्जुमा तो पढ़ा मगर आप समझ नहीं सके। अल्लाह ने एक मकाम पर कहा पूरी किताब समझ नहीं सकते, एक मकाम पर कहा कुछ समझ सकते हो कुछ नहीं समझ सकते, एक और मकाम पर फरमाया अलिफ लाम रा किताबुन उहकमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। ये किताब पूरी की पूरी किताब मुहकमात है, यानी पूरी की पूरी किताब समझी जा सकती है, समझ सकते हो, आसानी से समझ सकते हो। एक मकाम पर फरमाया ये किताब समझ नहीं सकते, इसकी हकीकत तक पहुंच नहीं सकते। एक मकाम पर फरमाया कुछ समझोगे कुछ नहीं समझोगे। एक मकाम पर फरमाया पूरी समझ गए, इसका माना क्या है? इसका माना ये है, जो आयत ये है पूरी किताब समझ नहीं सकते वो काफिरों के लिए है, और जहां ये कहा कुछ समझोगे कुछ नहीं समझोगे वो ईमान वालों के लिए है, जो पूरा कुरान समझ जाए वो मोहम्मद मुस्तफा के लिए है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत कुरान। वाह वाह वाह, पूरा कुरान जो समझे उसे मोहम्मद मुस्तफा कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम। इसीलिए हजरत जिब्राइल भी जब आए आकर के कहा अलिफ लाम रा, कभी कहा अलिफ लाम मीम स्वाद, कभी कहा अलिफ लाम मीम, और हुजूर ने क्या फरमाया फहिम तो मैं समझ गया, और हजरत जिब्राइल ने क्या कहा मा फहिम तो मैं नहीं समझा, मैं नहीं समझा। पूरा कुरान हजरत जिब्राइले अमीन नहीं समझते मगर रहमतुल्लिल आलमीन समझते हैं। अब आप देखिए बताने का मकसद क्या है। कोई जो बहस करे कि इल्मे मुस्तफा क्या है, कह दो इल्मे कुरान। हाय हाय हाय, जो कुरान का इल्म वही इल्मे मुस्तफा, जो कुरान का इल्म वही इल्मे मुस्तफा,
जितना इल्म कुरान में वही इल्म मुस्तफा में। कुरान की गहराई तक नहीं पहुंच सकते, इल्म मुस्तफा की गहराई तक नहीं पहुंच सकते, कुरान के इल्म को नहीं समझ सकते, इल्म मुस्तफा की बुलंदी को नहीं समझ सकते। तो जितना इल्म, अब कितना इल्म है, वला रतबियु वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, कोई खुशक तर ऐसा नहीं जिसका इल्म कुरान में मौजूद ना हो। वकुल शैइन अहसैना हो फी इमामिन मुबीन, हर शय इसी किताब के अंदर मौजूद है, हर इल्म इसी किताब के अंदर मौजूद है और इसका इल्म मुस्तफा के अंदर मौजूद है। इसीलिए तर्जुमा करने वाले करते गए मगर कंजुल ईमान तक न पहुंच सके। जब कंजुल ईमान का तर्जुमा हुआ, अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, रहमान वही जिसने अपने बंदे को कुरान सिखाया है, इंसान को खल्क किया अल्लमहुल बयान, जो कुछ था जो कुछ होगा वो सारा इल्म मुस्तफा को दे दिया। वाह वाह जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत कुरान, वाह वो सारा इल्म, वो सारा इल्म जरा गौर कीजिए हुजूर को दिया गया है। तो जितना इल्म कुरान का वो मेरे नबी का वही इल्म है, मेरे नबी का वही इल्म है। इसलिए दोस्तों याद रखिएगा, बल्कि मैं कभी कभी सोचता हूँ, एक मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला गारे सौर में थे, गारे सौर में थे हजरत सिद्दीक अकबर, सांप ने डस लिया, हुजूर ने अपना लुआबे दहन लगा दिया, फौरन शिफा हो गई। खैबर के मौके पर हजरत अली की आंख में तकलीफ थी, हुजूर ने लुआबे दहन लगा दिया, फौरन तकलीफ दूर हो गई। ये दो बातें जहन में रखिएगा, ये कुरान है कुरान, ये कुरान हिदायत है, ये कुरान रहमत है, ये कुरान बुशरा है, ये कुरान फुरकान है, ये कुरान बुरहान है, ये कुरान आयब है, ये कुरान ला रैब है, ये कुरान बुरहान है, ये कुरान शिफा है, शिफा है, शिफा है, शिफा है। जरा गौर कीजिए, ये कुरान शिफा है मोमिनीन के लिए और मुस्तफा शिफा है अमीरुल मोमिनीन के लिए। वाह वाह जिंदाबाद, अल्लाह हाय हाय, वाह जिंदाबाद, बहुत उम्दा, वाह सुभान या रसूल अल्लाह, वाह वाह। ये कुरान इसकी आजमतों को सलाम, ये कुरान जो हिदायत के मजबूत दलायल रखता है, ये हिदायत के मजबूत दलायल रखता है। अब आप देखें, तकरारे लफ्ज जो है ना, तकरारे लफ्ज यानी बार बार किसी लफ्ज को बोलना, किसी लफ्ज को अपनी गुफ्तगू के दरमियान, जैसे हम लोग गुफ्तगू करते हैं अगर मगर ये सब बोलते रहते हैं, जब बार बार किसी लफ्ज को बोलते हैं तो कलाम की फसाहत जो है, कलाम का मेयार वो गिर जाता है, वो गिर जाता है। तकरारे लफ्ज से मेयारे गुफ्तगू कम हो जाती है। वाहरे कुरान फबे आला रब्बी को मातु का जबान। 31 मरतबा सूरह रहमान में आया, मगर उसके बावजूद भी मेयार कम नहीं बल्कि बुलंद होता चला गया। वाह जिंदाबाद, बुलंद होता चला गया, क्यों? हर फबे आला रब्बी को मातु का जबान के बाद अल्लाह ने इतनी रहमतों की बारिश बरसा दी कि झुटलाने वाले सर छुपा बैठ गए। हर्फ अय्याला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के बाद एक नई नेमत का तज़किरा, तो मालूम ये लफ्ज वही आ रहा था, माना नए अंदाज से आ रहा था, लफ्ज वही आ रहा था, माना नए अंदाज से आ रहा था, मफहूम नए अंदाज से आ रहा था। इसीलिए मेयार बढ़ता गया। ये सूरह रहमान ऐसी मेयारी सूरत है कुरान की। आपको पता है, एक मर्तबा मुसलमान बादशाहों ने जन्नत के ताल्लुक से जब पढ़ा, तो पढ़ने के बाद उलमाए सलफ से, हमारे पूरे पुराने अकाबिर उलमा से राबता किया। राबता करने के बाद कहा,
कि कुछ ऐसी चीज बनाई जाए कि जन्नत का हल्का फुल्का एक नमूना बन जाए। जब बन जाए तो कम से कम इतना होना चाहिए कि लोग जाएं तो वहां तसल्ली हो, वहां तस्कीन हो। सूफियाए किराम ने कहा इसके लिए कौन सी बड़ी बात है, ये तो बहुत आसान बात है, सूरह रहमान के जरिए हम वो बाग तैयार करवा देंगे। पहला बाग शिराज में तैयार हुआ, दूसरा बाग मराकश में तैयार हुआ और वो दुनिया का आज भी सबसे बेहतर और खूबसूरत बाग है, जिसे आम लफ्जों में आप पार्क कहते हैं, फला पार्क। इसके मौजूद मुसलमान हैं, वो भी सूफियाए किराम हैं। वो क्या बताया, उन्होंने बताया कि आप एक काम कीजिए, अगर कोई ऐसा नमूना ले आइए कि जिसमें आपको ये लगे कि कुछ ऐसी बात हो जैसे जन्नत में जाने के बाद आदमी को सुकून ही सुकून मिलेगा, वहां भी जाने के बाद सुकून मिले। उन्होंने कहा घास बिछवा दीजिए, उन्होंने कहा आप उसके अंदर खूबसूरत अंदाज के मेवाजात लगा दीजिए। कहा ये कहां से लाए, काफी हिमा फाकिहतु व नखलु व रुमान, कुछ खजूर के भी दरख्त हों, कुछ अनार के भी दरख्त हों। अब आप देखिए, फिर कहा कि और क्या किया जाए, कहा इसके अंदर खुशबूदार फूल लगा दिए जाए। कहा ये फूल की बात कहां से लाए, वो भी खुशबूदार, फगानत वर्दतन का ध्यान। कहा ये जो खुशबूदार फूल हो वो लगाए जाए। और फिर उसके बाद कहा और क्या कर दिया जाए, कहा इसके अंदर छोटी छोटी नहरें, दो नहरें मिलने वाली नहरें, वो सब बना दिया जाए। फीहिमा आयनान तजरियान, उसके अंदर दो दो नहरें बहेंगी। अब जरा गौर तो कीजिए, और उसके बाद इसमें बहुत सारी तफसील है मगर मैं मुख्तसरन बताऊं, सिर्फ इतना बता दूं, फूल की बात आई तो उस पर जोर दिया गया कि बाग में वो बाग वो पार्क पार्क नहीं जिसमें खुशबू ना आए, खुशबू आए। कहा खुशबू किस लिए, ज्यादा से ज्यादा खुशबू किस लिए, कहा वो इसलिए कि खुशबू का कमाल ये है कि खुशबू जब अंदर जाती है तब भी खुशबू, बाहर रहती है तब भी खुशबू, बाहर जा रहती है तब भी खुशबू, अंदर जाती है तब भी खुशबू। अब जरा गौर तो कीजिए, क्या मकसद है, क्या मकसद तालीम देना है, पार्क में जाए जब खुशबू आए तो वो नसीहत हासिल करे कि देखो बाहर भी खुशबू अंदर भी खुशबू, यानी जाहिर जैसा हो वैसा ही बातिन होना चाहिए, बातिन जैसा हो वैसा ही जाहिर होना चाहिए। जब जाहिर और बातिन एक जैसा हो जाए तो समझ लो तुम जन्नती हो गए हो। ईमान की हालत में अगर जाहिर और बातिन एक जैसा हो जाए तो समझ लो जन्नती हो गए हो। और वो ईमान कैसे हासिल होगा जो तुम्हें जन्नती बना दे। अब आप देखें, कलमा तो सब पढ़ते हैं, वाह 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 वाह, कलमा जाहिर और बातिन के इख्तलाफ को बताता हूँ। वो खुशबू किसी में अंदर आती है या नहीं, आप में अंदर आई है या नहीं, आप दो मिनट में समझ जाएंगे। अब आप देखें, कलमा पढ़े बगैर कोई मुसलमान नहीं। और कलमा क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यह है कलमा। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल हैं। आपने क्या कहा, अल्लाह के रसूल, यही तर्जुमा है। अगर इस तरह होता ला इलाहा इल्लल्लाह काना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तो तर्जुमा हो जाता अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल थे। मगर क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, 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 हैं का माना क्या, जो मौजूद हो। क्या कह रहे, जो मौजूद है वही शाहिद, जो मौजूद है वही हाजिर और नाजिर है, जो मौजूद है वही सलाम सुनता, वाह मौजूद है। और कुछ लोग क्या कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मगर मानते क्या है, थे, मानते क्या है, थे, पढ़ते हैं है, मानते क्या है, थे। इसकी दलील क्या है, वो कहते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब न रहे, माजल्ला मर गए, माजल्ला सदबार माजल्ला, अकीदा ये बनाया। हमारा अकीदा क्या है, हैं, उनका अकीदा क्या, थे।
जरा गौर कीजिए, जहां दिलो जुबान का इख्तलाफ हो, जहां दिलो जुबान का इख्तलाफ हो उसका नाम इस्लाम नहीं बल्कि मुनाफिकत है। और जहां पर पढ़े भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और माने भी कि हमारा नबी जिंदा है और पढ़े भी या नबी सलाम अलैका, तो समझ लो वो ईमान की खुशबू बाहर भी है और अंदर भी। वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। वाह, इसलिए कि याद रखिएगा मेरे नबी का अंदर आना बड़ा जरूरी है। हमारे अंदर उसकी मोहब्बत, इसलिए कि हमारी रूहों को कौन पाक करेगा। देखिए इन्नहु लकुरआनुन करीम फी किताबिन मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून। ये कुरान करीम है और महफूज किताब में है, बेवजू। उलमा इसका तर्जुमा यही बयान करते हैं, मसला भी इसी पर कि बेवजू कुरान को छू नहीं सकते, बेवजू कुरान को छू नहीं सकते। तो ये कुरान का प्रोटोकॉल है, कुरान की इज्जत है, ये कुरान का एक मेयार है कि जब कुरान को छूना होगा वजू करना होगा। मगर नामे मोहम्मद जब लेंगे तो क्या कहेंगे? सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कहना जरूरी है, जरूरी है। क्यों पढ़ा जाएगा दरूद? ताकि कुरान वजू से जो तुम्हारा जिस्म पाक हुआ है, दरूद से तुम्हारी रूह पाक हो जाए, दरूद से तुम्हारी रूह पाक हो जाए। अब आप देखिए ये कुरान को बगैर वजू छू नहीं सकते। और याद रखिएगा मुस्तफा को बगैर दरूदो सलाम के अपने करीब अपने अंदर ला नहीं सकते। इसीलिए दोस्तों जो सलाम पर दरूद पर मुंह बिगाड़े तो क्या समझोगे? बदरू है। क्या कहने? वो क्या है? बदरू। और आसान लफ्जों में उसको क्या कहते हैं? भूत, खबीस। और इसका इलाज होता है धावा शरीफ में। ऐसे मरीजों का इलाज औलिया अल्लाह के दरबार में होता है। अब जरा गौर कीजिए, इसीलिए जब कोई आकर आपसे बहस करे हुजूर जिंदा है या नहीं, कोई आकर आपसे बहस करे दरूद पढ़ना चाहिए कैसे पढ़ना चाहिए, कोई आकर बहस करे सलाम मत पढ़ा करो, समझ जाओ ये बदरू है जो तुम्हारे मुकाबले में आई है। ये बदरूहें हैं जो टहल रही हैं। दोस्तान मोहतरम अब आप समझ लीजिए, ये कुरान इसका एक प्रोटोकॉल है, ये कुरान इसकी अपनी एक इज्जत है, ये कुरान इसका अपना एक एहतराम है। बस आखिरी बात दो सूरतों को पेश करते हुए अब आप देखिए तकरार लफ्ज कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा आबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा आबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। ए महबूब कह दो इन काफिरों से ला आबुदु मैं उसकी इबादत नहीं करूंगा। इस पे कुछ ग्रामर की बातें हैं लेकिन उसकी अभी यहाँ जरूरत नहीं है। ला आबुदु मा ताबुदून मैं उसकी हरगिज़ इबादत नहीं करूंगा जिसकी तुम पूजा करते हो, और तुम भी ऐसा करने वाले नहीं हो जिस खुदा की हम इबादत करते हैं। इसीलिए बेहतर क्या है? मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूंगा। लकुम दीनुकुम वली दीन तुम्हारे लिए तुम्हारा बनाया हुआ अपना रास्ता, हमारे लिए हमारा दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा अपना बनाया रास्ता, हमारे लिए हमारा दीन। मुशरिकीन अरब हुजूर के पास आए थे और आने के बाद कहा था या रसूल अल्लाह कुछ कॉम्प्रोमाइज हो जाए, कभी हम आपके इबादत खाने में आ जाएं, कभी आप हमारे इबादत खाने में आ जाएं। रसूल अल्लाह ने कहा इबादत पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। क्योंकि ये बात किसकी थी? अल्लाह की इबादत की, तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह की इबादत की बात थी, तौहीद की बात थी, अल्लाह की इबादत की बात थी।
मगर दोस्तों फिर क्या हुआ, बात की तौहीद की। रसूलुल्लाह ने कहा कौल, अल्लाह ने कहा हबीब कह दो, मुस्तफा ने कह दिया। मगर एक मकाम पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफा पर पहली तबलीग पहला दर्श देने के लिए जब खड़े हुए, हुजूर ने अपने हाथ को बुलंद किया, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह ताकि तुम कामयाब हो जाओ। उस पर अबू लहब ने देखकर उस हाथ के इशारे को देखा तौहीद की तरफ जा रहा है। अबू लहब ने कहा मोहम्मद के हाथ टूट जाए माज अल्लाह। अल्लाह ने कहा तब्बत यदा अबी लहब, हलाक हो अबू लहब, टूटे अबू लहब के हाथ। क्या कह रहे हैं, टूटे अबू लहब के हाथ। किस बात की अबू लहब ने तौहीन की थी, सिर्फ एक हाथ की, एक हाथ की तौहीन पर इतनी बड़ी सजा। जो इल्मे मुस्तफा की तौहीन करे, जो इल्मे मुस्तफा की तौहीन करे, जो नबी की शान और नबी की आजमत पर बात करे, अगर उसकी तौहीन की जाए तो अगर बरेली के ताजदार की तरफ से फतवा आ जाए तो ये फतवा बरेली का नहीं बल्कि कुरान का फतवा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने सादाते किराम, उलमाए अहले सुन्नत, हुजूर पीरे तरीकत, हजरत अल्लामा सैयद मुजीबुर रहमान साहब तिबला, फैजाने धावा शरीफ, फैजाने सूफिये मिल्लत, हजरत अल्लामा अबुल हसन अजहरी साहब तिबला, नारे तकबीर, माशाल्लाह, अल्लाह। माशाल्लाह, हजरत को आने दीजिए, आने दीजिए, आने दीजिए। माशाल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने सूफिये मिल्लत, हजरत अल्लामा सैयद शाह मुजीबुर रहमान साहब तिबला, माशाल्लाह। एक बार दरूद पढ़ करके अपनी रूहों को ताजा कर लीजिए। अला सैयदना व मौलाना मोहम्मद मादन जूद वल करम व अलैहि व बारिक वसल्लम। हजरात मोहतरम, मैंने दो आयतें पढ़ी सूरह काफिरून के हवाले से। अल्लाह ने क्या कहा, ऐ हबीब तुम कहो, और जब नबी ने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, और अबू लहब ने तौहीन की, तो उस वक्त क्या हुआ, उस वक्त हालत यह हुई कि खुद अल्लाह ने कहा टूट जाएं अबू लहब के हाथ। मैं कहता हूं जब तौहीन तौहीद की गई थी कि तुम आओ हमारे इबादत खाने में, हम आते हैं तुम्हारे इबादत खाने में, फिर अल्लाह ने यह क्यों कहा कि हबीब तुम कहो, और जब तौहीन मुस्तफा की गई फिर अल्लाह ने यह क्यों नहीं कहा हबीब तुम कहो, बल्कि अल्लाह खुद बोल, अल्लाह ने कहा हबीब तुम्हें कहने की जरूरत नहीं, हम कहें। हाय हाय, वाह वाह।